यह है दुनिया का सबसे खतरनाक आइलैंड, जहां कदम कदम पर आपको हजारों केकड़े देखने को मिलेंगे। आपको बता दें कि यह ऑस्ट्रेलिया में मौजूद है, जो कि क्रिसमस आइलैंड के नाम से फेमस है। बताया जाता है कि इस आइलैंड में केकड़ों की बारिश होती है। हर साल अक्टूबर से दिसंबर महीने के बीच में केकड़े प्रजनन करने के लिए क्रिसमस द्वीप से भारतीय महासागर तक का सफर तय करते हैं। और जब इस आइलैंड में बारिश होती है तो लाखों की संख्या में केकड़े बाहर आने पर सड़क पूरी तरह लाल दिखाई देती है, जिससे हजारों की संख्या में केकड़े गाड़ी के नीचे आकर मारे जाते हैं। इसलिए यहाँ की सरकार इन सड़कों को कुछ महीनों के लिए बंद कर देती है।